गांव के आंगन में एक प्यारी सफेद बिल्ली बच्चों के साथ खेल रही थी। बच्चे उसे दूध पिलाते और उसकी पूंछ पकड़कर हंसी मजाक करते। तभी अचानक एक भूखा कुत्ता आया जिसकी आंखों में भूख चमक रही थी। वह बिल्ली पर झपटा मारना चाहता था। बच्चे डरकर इधर उधर भागे, मगर एक बहादुर लड़का आगे बढ़ा। उसने झट से अपनी थाली का रोटी का टुकड़ा कुत्ते की ओर फेंका। कुत्ता बिल्ली को भूलकर रोटी खाने लगा। बच्चे राहत की सांस लेते हुए फिर से हंस पड़े। बिल्ली सुरक्षित रही और सबने मिलकर कुत्ते को भी खाना दिया।